नेपाल में बर्फानी तूफान ने तबाही मचा दी। नेपाल में वाक़ दुनिया की 8वीं बुलंद तरीन चोटी मनासलो का बेस एक और बर्फानी तूफान की जद में आ गया। तूफान के बायस कोह पेमाओं के दर्जनों कैंप तबाह हो गए। बर्फानी तूफान की वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रही है, जिसमें देखा जा सकता है कि एक कोहपेमा भाग रहा है और तूफान को अपने कैमरे में रिकॉर्ड कर रहा है। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक इस वाक़ये की तस्दीक कोहपेमा ताशी शेरपा ने की, जो 8,163 मीटर बुलंद मनासलो को सर करने की कोशिश कर रहे थे। वाज़ेह रहे कि मनासलो स्काइंग के शौकीन कोहपेमाओं की पसंदीदा जगह है, जहाँ दुनिया भर से कोहपेमा आते हैं। हिलेरी नेल्सन भी गुज़िश्ता हफ्ते अपने शौहर के साथ मनासलो को सर करने गयी थी। वापसी पर बर्फानी तोदा गिरने से इन्हें हादसा पेश आ गया और वो खाई में जा गिरी थी, जिससे उनकी मौत वाक़ई हुई। हिलेरी नेल्सन अमेरिका की मशहूर कोहपेमा थी। यहाँ सबको सिर्फ 1 मिनट मिलेगा। And your time starts now. लाखों करोड़ों बस 1 मिनट में। जीतो 1 मिनट में, जीतो 1 मिनट में, जीतो 1 मिनट में, जीतो 1 मिनट में। जीतो 1 मिनट में, बुध और जुमेरात शाम 7 बजे सिर्फ बोल एंटरटेनमेंट पर। सबसे ज्यादा व्यूज, सबसे ज्यादा रील्स और सबसे ज्यादा रेटिंग के साथ बोल अब भी नंबर 1 पोजीशन पर बरकरार। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।